दोस्तों नमस्कार। मैं अपने YouTube चैनल अनुपम होम्योपैथी में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं डॉक्टर अनुपम पाठक आज आपको खांसी के विषय में बताऊंगा। खांसी होना बहुत ही साधारण सी बात होती है। खांसी बच्चों तथा बड़े बुजुर्गों तक लोगों में हो जाती है। खांसी मौसम में कुछ बदलाव या किसी अन्य कारण से लोगों में खांसी हो जाती है। होम्योपैथिक में इसका ट्रीटमेंट क्या है, इसके बारे में हम आपको बताते हैं। अगर किसी को सूखी खांसी है तो उसमें हम ब्रोनिया 30 एवं स्पोंजिया 30 की चार गोलियां सुबह दोपहर शाम दोनों की 5-5 मिनट के अंतर से ले सकते हैं। यदि किसी को खांसी के साथ साथ कफ भी आता है तो उसे हम पल्सेटिला 30 की चार गोलियां सुबह दोपहर शाम 5-5 मिनट के अंतर से ले सकते हैं। यदि किसी को खांसी के साथ साथ जो कफ आता है वो अगर तार जैसा खिंचता हो तो उसमें हम कालीबाइक्रोम 30 की चार गोलियां सुबह दोपहर शाम 5-5 मिनट के अंतर से ले सकते हैं। यदि किसी को खांसते खांसते जो कफ है वो जकड़ सा जाता है तो उसमें हम एंटिमटार 30 की चार गोलियां सुबह दोपहर शाम लेते हैं। यदि किसी को जो खांसते खांसते यदि किसी की सांस फूल जाए तो उसे हम एरालिया रेसिमोसा 30 की चार गोलियां सुबह दोपहर शाम लेंगे। और साथ में हमारा एक पेटेंट है स्टोबल सिरप, ये हमारा एसवीएल कंपनी का है और ये कफ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर किसी को सूखी खांसी हो या कफ आता हो, तर खांसी हो या कफ आता हो, उसमें आपका ये सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद होगा और ये काफ़ी अच्छा रिस्पांस इसका हमारे यहाँ मिला है। इस वजह से मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप इस सिरप को अवश्य लें। और साथ में हमारा ये बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6, ये किसी भी प्रकार की खांसी हो, कफ आता हो या सर्दी वगैरह शिकायत हो, उसमें भी हमारा ये बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 का काफ़ी कारगर सिद्ध हुआ है। और आप इस बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 को भी आप अपनी खांसी में ले सकते हैं। और साथ में मैं आपसे इतनी आशा करता हूँ कि अगर आपको किसी अन्य टॉपिक पर वीडियो बनवानी है तो आप मुझे अपने कमेंट में लिख सकते हैं। और साथ में मैं बता दूं, मैंने जो भी मेडिसिन्स बताई थी उसमें जो सिम्टम्स आपका मैच करता है उसी मेडिसिन को लें। आप सारी मेडिसिन लेने की आवश्यकता नहीं है। और आपको अगर वीडियो बनवानी है तो आप मेरे में कमेंट कर सकते हैं और इस पर मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, अवश्य बनाऊंगा। और साथ मेरे चैनल को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तथा बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आती रहे। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।